मुंडू छिड़ देगी गड्डी रिंगा तो फारे के खुलेंदे पे गड्डी को तो अपनी सारी डिटेल देने क्या क्या खरास है क्या इन्हें काम निकलता है क्या इन्हें खर्चा बनता है खुलेंदे फिलहाल मिल देने खोल के जैसे हेड दिया लाते हमारे यहाँ भी सिलेंडर दे लाख होने 9 लाख की मतलब लाख कर दूँ सिलेंडर बह रहा है पिस्टन दिया दिखे ने पिस्टन दिया थे ये रिंग इन सारे रिंग बहुत पतला थी यहाँ पे प्रेस रिंग चार रिंग दो एल डन हमारी कर दी मैंने पैड ही देखो वाल लगे चेक करने हैं नाटी 8 नंबर वाले काबले लंबे किन्ना ना निकलती पे तो 13 नंबर से नट काबला ला के इस आसान नहीं चला दी थोड़ी भी चिड़िया कटिया अपन दो दिन काट रहे साट मार के हमारे लिए बाहर कटूँ गेट इन्हें ठीक पहनती हैं गेट ने ठीक पैन बाल सीटा ले सूँ सीटा ला के अलग बुश ले सूँ वीडियो देखें करने पे एंड अगर सारी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करे तो दोस्तों शेयर कर दो अगर मुकम्मल खोलना या फिट करने की वीडियो देखो तो मेरे चैनल पर आ वैसो मोहम्मद इमरान होंडा सर्विस थे तो कोई वीडियो मिल वैसी ये वीडियो देखें करने पे मिल एंड मिलने अगली वीडियो।